दोस्तों, सर्दी के मौसम में हमें कई तरह के रेस्पिरेटरी डिजीज, खांसी, जुकाम, बलगम आदि होना एक कॉमन बात है। आयुर्वेद की माने तो सर्दी के मौसम में हमारे शरीर में कफ इकट्ठा होना शुरू हो जाता है और जैसे ही सर्दी का मौसम खत्म होने पे आता है, जब बसंत ऋतु शुरू होने वाली होती है, तो ये कफ जो शरीर में इकट्ठा है ये पिघलने लगता है और बड़े सारे कफ के डिजीज, खांसी, जुकाम, बलगम, रेस्पिरेटरी एलर्जी आदि बड़े कॉमन हो जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताने वाले हैं जिसका प्रयोग करके आप कफ के डिजीजों से तो बच जाएंगे, उसके साथ साथ बाकी भी शरीर के डिजीज जैसे इंडाइजेशन, खाना नहीं पचना, जठर अग्नि, मंदम होना, गैस, ब्लोटिंग, अफारा या कब्ज रोगों से भी छुटकारा पा जाएंगे। तो इस मेडिसिन को बनाने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ खर्च करने हैं 50 रुपए और अपने कीमती समय के सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट। वो लोग जिनको ऋतु चेंज होने पे, जैसे सर्दी आने से पहले या सर्दी खत्म होने पर, बसंत शुरू होने पर या बरसात शुरू होने पर रेस्पिरेटरी एलर्जी हो जाती है, उनके लिए तो ये एक रामबाण औषधि है। आप पूरा साल भी इस मेडिसिन का प्रयोग कर सकते हैं। इस मेडिसिन के प्रयोग से हमारी इम्यूनिटी भी स्ट्रांग हो जाती है और शरीर से बड़े सारे रोगों का छुटकारा हो सकता है। तो आइए देखते हैं इस मेडिसिन के बनाने के लिए हमें चाहिए सिर्फ और सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले नंबर पे हमें चाहिए 100 ग्राम फेनल सीड यानी सौंफ। दूसरा हमें चाहिए 100 ग्राम सीसम सीड यानी तिल, सफ़ेद तिल। और तीसरे नंबर पे हमें चाहिए 50 ग्राम क्यूमिन सीड यानी जीरा। अब इन तीनों को अच्छे से साफ कर लें। अगर इनमें मॉइस्चर है तो आप 2-3 घंटे के लिए या 1 दिन के लिए इनको धूप में सुखा भी सकते हैं। अब इन तीनों को एक एक करके धीमी आंच पर भूनें। ध्यान रहे कि इनको पकाना नहीं है, सिर्फ इनको इतना गर्म करना है कि इनका मॉइस्चर खत्म हो जाए और खाने में या इनको चबाने में आसानी हो जाए। अब इन तीनों को ठंडा करने के लिए छोड़ दें। ठंडा होने के बाद इनको एक एयर टाइट बॉक्स में भर के रख दें। अब खाना खाने के बाद इस मिक्सचर का 1 या आधा चम्मच इसका चबा चबा कर सेवन करें। अगर आप स्वाद को बढ़ाना चाहते हैं तो इसका प्रयोग थोड़ा गुड़, शक्कर या मिश्री मिलाकर भी कर सकते हैं। अगर सर्दी का मौसम है तो गुड़ शक्कर मिलाएं, अगर गर्मी है तो मिश्री या चीनी मिलाकर भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपके दांत नहीं हैं या कमज़ोर हैं तो इसका पाउडर भी बना सकते हैं। 15 से 20 दिनों के प्रयोग से इस मेडिसिन का असर दिखना शुरू हो जाएगा। आप पूरा साल भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपको कब्ज रहता है तो इसका प्रयोग आप गर्म पानी के साथ या गर्म दूध के साथ रात को सोते समय भी कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।